क्या आपको पता है हमें उबासी या जमाई क्यों आते हैं? ऐसा सिर्फ हम इंसानों के साथ नहीं बल्कि जानवर के साथ भी होती है। आज हम इस वीडियो पर बताएंगे कि उबासी आने की असली वजह क्या है और क्यों और कब कब आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। किसी को जम्हाई लेता देखकर आपको भी जमाई आने लगे तो इसमें शर्माने की कोई बात नहीं है। आप उन 60 से 70% लोगों में से हैं जो किसी को उबासी लेता देखकर खुद भी मुंह फाड़ने लगते हैं। यहाँ तक कि जम्हाई लेते बच्चों की तस्वीर को देखना या किताबों में उबासी शब्द पढ़ने के बाद भी उबासी लेना शुरू कर देते हैं। तो क्या उबासी संक्रामक या फैलने वाली चीज़ है? इस पर काफ़ी शोध हो चुके हैं जो बताते हैं कि इंसानों ही नहीं जानवरों को भी एक दूसरे को देखकर उबासी आती है। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि आप अगर इस चैनल पर नया है और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। लंबे समय तक वैज्ञानिकों को ये लगता था कि जमाई लेने का मतलब नींद आना है। हालांकि नए शोध में ये पता चला है कि इसका नींद आने या थकान से कोई संबंध नहीं है। जमाई से आपके व्यक्तित्व का पता चलता है। किसी को जमाई लेता देखकर आप भी उबासियाँ लेने लगे तो ये बताता है कि आप कितने संवेदनशील हैं। दूसरों की देखा-देखी जमाई लेना ऐसा ही है जैसे कि किसी के सुख में खुशी और दुख में परेशान होना। अमेरिका की कनेक्टिकट यूनिवर्सिटी में हुई शोध में पाया गया है कि 4 साल से कम उम्र बच्चे संक्रामक जमाई के चपेट में नहीं आते हैं क्योंकि इतनी कम उम्र में इस तरह की संवेदनशीलता नहीं आ पाती है। स्टडी में यह भी देखा गया है कि मानसिक तौर पर कमज़ोर लोगों को भी जमाई नहीं आती है या अपेक्षाकृत कम आती है। ऑटिज्म के शिकार बच्चों में पाया गया है कि वे देखा-देखी जमाई नहीं लेते हैं। ठीक इसी तरह से ऐसे बच्चों की किसी को रोता या हंसता देखकर वही प्रतिक्रिया नहीं देते हैं। हालांकि मानसिक स्वास्थ्य से जमाई के संबंध पर अब भी कोई शोध चल रहा है। उबासियाँ लेने का एक मतलब ये भी है कि आप जवान हैं, ऐसा हम नहीं रिसर्च के रिजल्ट कहते हैं। 328 लोगों पर हुई रिसर्च में यह पाया गया कि इसके तहत लोगों को 3 मिनट का वीडियो दिखाया गया है जिसमें लोग जमाई ले रहे हैं। वीडियो को देखने के दौरान 25 साल की आयु सीमा तक के लोगों को बार बार उबासी आई है। वहीं 25 से 49 साल तक के बीच के लोगों को अपेक्षाकृत कम बार, जबकि 50 या उससे अधिक उम्र के लोगों को उससे भी कम बार जमाई आई है। तो फ्रेंड्स, कैसे लगी आपको उबासी के बारे में ये जानकारी? और ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। यह बिल्कुल मुफ्त है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।